एणिकी निशा कारोबार उपरे लागिबो ब्रेक। युवपीढ़ी को निशा कबलरू मुक्त करने आरंभ होईछि ऑपरेशन प्रहार, जहां ने सारा राज्य में एक्शन मोड्रे पुलिस। ଏହି ଅବସରରେ ବିଶେଷ ସୂତ୍ରରୁ ଖବର ପାଇ ବିପୁଳ ପରିମାଣର କଫ୍ ସିରପ ଜବତ କରିଛି ବଲାଙ୍ଗୀର ପୁଲିସ। ତେବେ ପାଟଣାଗଡ଼ ଏସ୍ଡିପିଓ ସଦାନନ୍ଦ ପୂଜାରୀଙ୍କ ନେତୃତ୍ୱରେ ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲାର ଏସ୍ପି ଅଭିଳାଷ ଜୀଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ପାଟଣାଗଡ଼ ଲରମ୍ଭା ରାସ୍ତାରେ ଗାଇସିଲେଟ ଅଞ୍ଚଳର 2 ଜଣଙ୍କଠାରୁ ବହୁ ମାତ୍ରାରେ କଫ୍ ସିରପ ଜବତ କରିବା ସହ 2ଟି ମୋବାଇଲ ଓ ବାଇକ୍ ଜବତ କରି ଉଭୟଙ୍କୁ ଗିରଫ କରି ପାଟଣାଗଡ଼ କୋର୍ଟ ଚାଲାଣ କରାଯାଇଥିବା ଏସ୍ଡିପିଓ ସଦାନନ୍ଦ ପୂଜାରୀ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। अबे ऑपरेशन प्रहार चली ओडिशा पुलिस तरफ से बलांगीर एसपी निर्देश क्रमे मोर तत्वावधान रे गोटे टीम गठन कराई पाटनागढ़ सब डिविजन रे आईसी पाटनागढ़ नेतृत्व रे गोटे काली रेड होता से गोटे 110टा कफ सिरप 2टा मोटरसाइकिल और 2टा मोबाइल फोन गोटे मास्टर की जब्ती कराई और 2 जन छुआ बाबू एलियास धनंजय साहू और जीतू साहू 2 जन गाइसिलेटर धराई पाखर सब जप्ति हो संक्रांत पाटनागढ़ थाना रे गोटे केस होती केस नंबर 266 अंडर सेक्शन 21C/29 NDPS एक्ट रे से अरेस्ट होती आज से कोर्ट फॉरवर्ड होती। बलांगीर गुप्तेश्वर पृष्टि रिपोर्ट खबर ओडिशा।